So welcome back. So we are studying the NCERT class 9 geography. So let's start the third chapter, and that's about the drainage of India. So basically the term drainage describes the river system of an area. Look at the physical map, you will notice that small streams flowing from different directions come together to form the main river, which ultimately drains into a large water body such as a lake or a sea or an ocean. The area drained by a single river system is called a drainage basin. A closer observation on a map will indicate that any elevated area such as a mountain or an upland separates two drainage basins. Such an upland is known as a water divide. ओके तो यहाँ पर वाटर डिवाइड का पिक्चर भी दिया हुआ है. सो द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन इज ऑफ द अमेजन रिवर. द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन इज ऑफ द अमेजन रिवर, राइट. देन ये यहाँ पर एक सवाल दिया हुआ है, देखो विच रिवर हैज द लार्जेस्ट बेसिन इन इंडिया. तो ये आपको निकलना है ढूंढ के, और यही सारे क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है. देन ड्रेनेज सिस्टम इन इंडिया. द ड्रेनेज सिस्टम्स ऑफ इंडिया आर मेनली कंट्रोल्ड बाय द broad relief features of the subcontinent. Accordingly, the Indian rivers are divided into two major groups, the Himalayan rivers and the peninsular rivers. Apart from originating from two major physiographic regions of India, the Himalayan and the peninsular rivers are different from each other in many ways. Most of the Himalayan rivers are perennial. It means that they have water throughout the year. These rivers receive water from rains as well as from melted snow from the lofty mountains. The two major Himalayan rivers, the Indus and the Brahmaputra, originate from the north of the mountain ranges. They have cut through the mountains, making gorges. The Himalayan rivers have long courses from their source to the sea. They perform intensive erosional activity in their upper courses and carry huge loads of silt and sand. In the middle and the lower courses, these rivers form meanders, oxbow lakes, and many other depositional features in their floodplains. They also have well-developed deltas. तो ये दिखाया गया some features made by rivers. तो oxbow lake जो है ये delta जो है ये lower course में form होती है. Meander जो है देखो middle course में form होती है. तो ये meander और oxbow lake साथ में बहुत बार related होती है, तो इसे गलती मत करना. Meander जो है ये middle course में related है, और जो lower course से साथ related है हमारा oxbow lake, right? Next, a large number of the peninsular rivers are seasonal, as their flow is dependent on rainfall. During the dry season, even the large rivers have reduced flow of water in their channels. The peninsular rivers have shorter and shallower course as compared to their Himalayan counterparts. So, differentiation ho raha hai. However, some of them originate in the central highlands and flow towards the west. Can you identify two such large rivers? Most of the rivers of peninsular or India originate in the western ghats and flow towards the Bay of Bengal. Let's study the Himalayan rivers. So the major Himalayan rivers are the Indus, the Ganga and the Brahmaputra. These rivers are long and are joined by many large and important tributaries. A river along with its tributaries may be called a river system. The Indus river system. The river Indus rises in Tibet near Lake Mansarovar. Flowing west, it enters India in the Ladakh. It forms a picturesque gorge in this part. Several tributaries, the Chaskar, the Nubra, the Siok, the Hunja, join it in the Kashmir region. The Indus flows through Baltistan and Gilgit and emerges from the mountains at Attock. The Satluj, the Bias, the Robi, the Chenab and the Jhelum join together to enter the Indus near Mithankot in Pakistan. Right, so yahan par acche se padho. फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ. द रिवर इंडस राइजेज इन टिबेट नियर लेक मानसरोवर. फ्लोइंग वेस्ट इट एंटर्स इंडिया इन द लद्दाख. तो इंडस रिवर जो है लद्दाख में एंटर करती है इंडिया में. एंड इट फॉर्म्स ए पिक्चर्स की गॉर्ज इन दिस पार्ट. कहाँ का पर गॉर्ज फॉर्म करती है? लद्दाख में. सेवरल ट्रिब्यूटरीज द चास्कर द नूबरा द सियोक एंड द हुंजा जॉइन इट इन द कश्मीर रीजन. राइट, तो ये चास्कर रिवर भी है, नूबरा रिवर भी है, सियोक रिवर भी है एंड हुंजा भी रिवर है क्या? ऐसा ही तो बोल रहा है. तो ये जो है ट्रिब्यूटरीज है जॉइन इट इन द कश्मीर. मतलब इंडस रिवर को जॉइन करता है कश्मीर रीजन में. द इंडस फ्लोज थ्रू बाल्टिस्तान एंड गिलगिट एंड इमर्जेस फ्रॉम द माउंटेन्स एट एटॉक. एटॉक एक प्लेस का नाम है. एंड द सतलुज द ब्यास द रबी द चेनाब एंड द झीलम जॉइन टुगेदर टू एंटर द इंडस नियर मिठानकोट इन पाकिस्तान. तो ये सतलुज ब्यास रबी चेनाब
सतलुज ब्यास रोबी चेनाब एंड झीलम, ये जो है मिठानकोट में इंडस को मीट करता है। बियॉन्ड दिस द इंडस फ्लोज साउथवर्ड्स इवेंचुअली रीचिंग द अरेबियन सी ईस्ट ऑफ कराची। द इंडस प्लेन हैज ए वेरी जेंटल स्लोप विथ ए टोटल लेंथ ऑफ 2900 किलोमीटर। द इंडस इज वन ऑफ द लॉन्गेस्ट रिवर्स ऑफ द वर्ल्ड। ए लिटिल ओवर ए थर्ड ऑफ द इंडस बेसिन इज लोकेटेड इन इंडिया, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश एंड पंजाब एंड द रेस्ट इन पाकिस्तान। अकॉर्डिंग टू द रेगुलेशंस ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी, तो ये कब हुआ था 1960 में, ये याद रखना जरूरी है कि इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में हुआ था। इंडिया कैन यूज ऑनली 20% ऑफ द टोटल वाटर कैरिड बाई द इंडस रिवर सिस्टम। दिस वाटर इज यूज फॉर इरीगेशन इन पंजाब, हरियाणा एंड द सदर्न एंड द वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ राजस्थान। ठीक है, सो दिस वाटर इज यूज फॉर इरीगेशन इन पंजाब, हरियाणा एंड द सदर्न एंड द वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ राजस्थान। द गंगा रिवर सिस्टम, द हेडवाटर्स ऑफ द गंगा कॉल्ड द भागीरथी इज फेड बाय द गंगोत्री ग्लेशियर एंड जॉइन बाय द अलकानंदा एट देवप्रयाग इन उत्तराखंड। द गंगा रिवर सिस्टम एट भागीरथी एंड फेड बाय द गंगोत्री ग्लेशियर जॉइन बाय द अलकानंदा एट देवप्रयाग इन उत्तराखंड। एट हरिद्वार द गंगा इमर्जेस फ्रॉम द माउंटेन्स ऑन द प्लेन्स, तो अलकानंद के साथ कहाँ मीट करती है, भागीरथी देवप्रयाग में, और फॉर्म होती है आपका, यहाँ पर और भी नाम है तो मैंने कहीं नोट किया था, बाद में उसको देखना पड़ेगा, मेरे अभी याद नहीं आ रहा है। ठीक है, मतलब पाँच है शायद। द गंगा इज जॉइंड बाई मेनी ट्रिब्यूटरीज फ्रॉम द हिमालय, जे फ्यू ऑफ देम बींग मेजर रिवर्स सच एज जमुना, द घाघरा, द गंडक एंड द कोशी। द रिवर जमुना राइजेज फ्रॉम द जमुनोत्री ग्लेशियर इन द हिमालयज। इट फ्लोज पैरेलल टू द गंगा एंड एज ए राइट बैंक ट्रिब्यूटरी मीट्स द गंगा एट अलाहाबाद। द घाघरा, द गंडक एंड द कोशी राइज इन द नेपाल हिमालय, दे आर द रिवर्स विच फ्लड पार्ट्स ऑफ द नॉर्दर्न प्लेन्स एवरी ईयर, कॉजिंग वाइड स्प्रेड डैमेज टू लाइफ एंड प्रॉपर्टी, वायर एज दे रिच द सॉइल फॉर एग्रीकल्चरल यूज। द मेन ट्रिब्यूटरीज विच कम फ्रॉम द पेनिनसुलर अपलैंड्स आर द चंबल, द बेतवा, द सोन। दिज राइज फ्रॉम सेमी एरिड एरियाज, हैव शॉर्टर कोर्सेस एंड डू नॉट कैरी मच वाटर इन देम। फाइंड आउट वायर एंड हाउ दे अल्टीमेटली जॉइन द गंगा। द नमोमी गंगा प्रोग्राम, गंगे प्रोग्राम इज एन इंटीग्रेटेड कंजर्वेशन मिशन अप्रूव्ड एज ए फ्लैगशिप प्रोग्राम बाय द यूनियन गवर्नमेंट इन जून 2014 टू अकम्प्लिश द ट्विन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इफेक्टिव एबेटमेंट ऑफ पॉल्यूशन, कंजर्वेशन एंड रेजुविनेशन ऑफ द नेशनल रिवर गंगा। एनलार्ज्ड विद द वाटर्स फ्रॉम इट्स राइट एंड लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज, द गंगा फ्लोज ईस्टवर्ड्स टिल फराक्का इन वेस्ट बंगाल। दिस इज द नॉर्थ दन मोस्ट पॉइंट ऑफ द गंगा डेल्टा। द रिवर बाइफर्केट्स हियर, द भागीरथी हुगली डिस्ट्रीब्यूटरी फ्लोज साउथवर्ड्स थ्रू द डेल्टाइक प्लेन्स टू द बे ऑफ बंगाल। द मेन स्ट्रीम फ्लोज साउथवर्ड्स इन टू बांग्लादेश एंड इज जॉइंड बाय द ब्रह्मपुत्र फार्दर डाउन स्ट्रीम, इट इज नोन एज द मेघना। दिस माइटी रिवर विथ वाटर्स फ्रॉम द गंगा एंड द ब्रह्मपुत्र फ्लोज इन टू द बे ऑफ बंगाल। द डेल्टा फॉर्म्ड बाय दिज रिवर्स इज नोन एज द सुंदरबन डेल्टा। द सुंदरबन डेल्टा ड्राइव्ड इट्स नेम फ्रॉम द सुंदर ट्री विच ग्रोज ऑयल इन मार्श लैंड, इट इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एंड फास्टेस्ट ग्रोइंग डेल्टा, इट इज ऑल्सो द होम ऑफ रॉयल बंगाल टाइगर। द लेंथ ऑफ द गंगा इज ओवर 2500 किलोमीटर एंड अम्बाला इज लोकेटेड ऑन द वाटर डिवाइड बिटवीन द इंडस एंड द गंगा रिवर सिस्टम्स। द प्लेन्स फ्रॉम अम्बाला टू द सुंदरबन स्ट्रेच ओवर नियरली 1800 किलोमीटर, बट द फॉल इन इट्स स्लोप इज हार्डली 300 मीटर्स। इन अदर वर्ड्स, देयर इज अ फॉल ऑफ जस्ट 1 meter फॉर एवरी 6 kilometers, therefore द रिवर डेवलप्स लार्ज मीटर्स। द ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम, द ब्रह्मपुत्र राइजेज इन टिबेट ईस्ट ऑफ मानसरोवर लेक वेरी क्लोज टू द सोर्सेस ऑफ द इंडस एंड सतलुज, इट इज स्लाइटली लॉन्गर दैन द इंडस एंड मोस्ट ऑफ इट्स कोर्सेज लाइज आउटसाइड इंडिया। इट फ्लोज ईस्टवर्ड्स पैरेलल टू द हिमालयज ऑन रीचिंग द नामचा बारवा, इट टेक्स ए यू टर्न एंड एंटर्स इंडिया इन अरुणाचल प्रदेश थ्रू अ गॉर्ज, हियर इट इज कॉल्ड दिहांग एंड इट इज जॉइंड बाई द दिबांग एंड द लोई। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है कि जब इंडिया में ब्रह्मपुत्र एंटर करता है इसका नाम हो जाता है दिहांग अरुणाचल प्रदेश में, एंड मेनी अदर ट्रिब्यूटरीज टू फॉर्म द ब्रह्मपुत्र इन आसाम। ठीक है, ऑन रीचिंग द नामचा बारवा इट टेक्स यू फॉर्म एंड इन अरुणाचल प्रदेश थ्रू अ गॉर्ज, हियर इट इज कॉल्ड दिहांग। अरुणाचल प्रदेश का नाम है दिहांग, आसाम में इसका नाम है ब्रह्मपुत्र। ठीक, एंड देन ब्रह्मपुत्र इज नोन एज दी सांगपो इन टिबेट, तो इसका बहुत सारे नाम है। देन जमुना इन बांग्लादेश, ये नाम याद रखना काफ़ी जरूरी है। तो अरुणाचल प्रदेश हो गया दिहांग, एंड आसाम में हो गया आपका ब्रह्मपुत्र, एंड टिबेट में हो गया सांगपो, एंड जमुना इन बांग्लादेश। इन टिबेट द रिवर कैरीज ए स्मॉलर वॉल्यूम ऑफ वाटर, इन टिबेट द रिवर कैरीज ए स्मॉलर वॉल्यूम ऑफ वाटर एंड लेस सिल्ट एज इट इज ए कोल्ड एंड ड्राई एरिया। इन इंडिया इट पासेस थ्रू अ रीजन ऑफ हाई रेनफॉल, हियर द रिवर कैरीज ए लार्ज वॉल्यूम ऑफ वाटर एंड ए कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ सिल्ट। द ब्रह्मपुत्र हैज ए ब्रेडेड चैनल इन इट्स एंटायर लेंथ इन आसाम एंड फॉर्म्स मेनी रिवर एंड आइलैंड्स। डू यू रिमेंबर द नेम ऑफ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिवर एंड आइलैंड फॉर्म्ड बाय द ब्रह्मपुत्र? डेफिनेटली माजुली।
एवरी ईयर ड्यूरिंग द रेनी सीजन द रिवर ओवरफ्लोज इट्स बैंक्स कॉजिंग वाइड स्प्रेड डिवास्टेशन ड्यू टू फ्लड्स इन आसाम एंड बांग्लादेश. अनलाइक अदर नॉर्थ इंडियन रिवर्स द ब्रह्मपुत्र इज मार्क्ड बाई ह्यूज डिपॉजिट्स ऑफ सिल्ट ऑन इट्स बेड कॉजिंग द रिवर बेड टू राइज. द रिवर ऑल्सो शिफ्ट्स इट्स चैनल फ्रीक्वेंटली. द पेनिनसुलर रिवर्स द मेन वाटर डिवाइड इन पेनिनसुलर इंडिया इज फॉर्म्ड बाई द वेस्टर्न घाट्स विच रन्स फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ क्लोज टू द वेस्टर्न कोस्ट. Most of the major rivers of the peninsula, such as the Mahanadi, the Godavari, the Krishna and the Kaveri, flow eastwards and drain into the Bay of Bengal. These rivers make deltas at their mouths. There are numerous small streams flowing west of the western ghats. The Narmada and the Tapi are the only long rivers which flow west and make estuaries. The drainage basins of the peninsula rivers are comparatively smaller in size. Narmada Basin. Narmada rises in Amarkantak Hills in Madhya Pradesh. It flows towards the west in a rift valley formed due to faulting. On its way to the sea, the Narmada creates many picturesque locations. The marble rocks near Jabalpur, where the Narmada flows through a deep gorge, and the Dhuadhar Falls, where the river plunges over steep rocks, are some of the notable ones. Okay. Now, do you know the Narmada River Conservation Mission has been undertaken by the government of Madhya Pradesh by a scheme named Namami Devi Narmade? All tributaries of the Narmada are very short and most of the join the mainstream at right angles. The Narmada Basin covers parts of Madhya Pradesh and Gujarat. The Tapi Basin. The Tapi rises in the Satpura Ranges in the Betul district of Madhya Pradesh. It also flows in a rift valley parallel to the Narmada, but it is much shorter in length. Its basin covers parts of Madhya Pradesh, Gujarat and Maharashtra. The coastal plains between Western Ghats and the Arabian Sea are very narrow. Hence, the coastal rivers are short. The main west flowing rivers are Sabarmati, Mahi, Brahmaputra, Bharatpuja and Periyar. ठीक है, तो ये Bharatpuja एक नाम है, रिवर का नाम है, जो कि कहाँ दिखा जाता है, वेस्टर्न घाट्स में इसका लोकेशन है. फाइंड आउट द स्टेट्स इन विच दिस रिवर्स ड्रेन द वाटर. डेफिनेटली अ गुड क्वेश्चन. द गोदावरी बेसिन. द गोदावरी इज द लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर. इट राइजेस फ्रॉम द स्लोप्स ऑफ द वेस्टर्न घाट्स इन द नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र. तो गोदावरी जो है नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ महाराष्ट्र में इसका ओरिजिन होता है. इट्स लेंथ इज अबाउट 1500 किलोमीटर. इट ड्रेन्स इन टू द बे ऑफ बंगाल. इट्स ड्रेनेज बेसिन इज ऑल्सो द लार्जेस्ट अमंग द पेनिनसुलर रिवर्स. द बेसिन कवर्स पार्ट्स ऑफ महाराष्ट्र. अबाउट 50% ऑफ द बेसिन एरिया लाइज इन महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ओडिशा एंड आंध्र प्रदेश. द गोदावरी इज जॉइंड बाय नंबर ऑफ ट्रिब्यूटरीज सच एज द पूर्णा, द वर्धा, द पौराणिता, द मंजरा, द वैनगंगा एंड द पेनगंगा. द लास्ट थ्री ट्रिब्यूटरीज आर वेरी लार्ज बिकॉज ऑफ इट्स लेंथ एंड द एरिया इट कवर्स. इट इज ऑल्सो नोन एज द दक्षिण गंगा. द महानदी बेसिन. द महानदी राइजेज इन द हाईलैंड्स ऑफ छत्तीसगढ़. It flows through Odisha to reach the Bay of Bengal. The length of the river is about 860 km. Its drainage basin is shared by Maharashtra, Chhattisgarh, Jharkhand and Odisha. The Krishna Basin. Rising from a spring near Mahabaleshwar, the Krishna flows for about 1400 km and reaches the Bay of Bengal. The Tungabhadra, the Koyna, the Ghat Prabha, the Musi and the Bhima are some of its tributaries. Its drainage basin is shared by Maharashtra, Karnataka and Andhra Pradesh. The Kaveri Basin. The Kaveri rises in the Brahmagiri range of the Western Ghats and it reaches the Bay of Bengal in south of Kudalodin, Tamil Nadu. The total length of the river is about 760 km. Its main tributaries are Amravati, Bhavani, Hemavati and Kabini. So, iska tributary is Kaveri ka. Its basin drains parts of Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. Kaveri kahan ka flow hoti hai? Karnataka, Kerala and Tamil Nadu mein flow hoti hai Kaveri. Then, do you know the river Kaveri makes the second biggest waterfall in India, known as Shiv Samudram. The hydroelectric power generated from the falls is supplied to Mysuru, Bangalore and the Kolar Goldfield. Okay, KGF. So, Kaveri River has the second largest waterfall, biggest waterfall in India. The name of the biggest waterfall in India, find out, okay. I think ye Jogya Gersoppa, Swaravati River. Besides these major rivers, there are some smaller rivers flowing towards the east. The Damodar, the Brahmani, the Baitarani and the Subarnarekha are some notable examples. Locate them in your atlas. 71% of the world's surface is covered with water, but 97% of that is salt water. Of the 3% that is available as fresh water, 3/4 of it is trapped as ice. Then lakes. You may be familiar with the Valley of Kashmir and the famous Dal Lake, the houseboats and the shikaras, which attract thousands of tourists every year. Similarly, you may have visited some other tourist spot near a lake and enjoyed boating, swimming and other water games. Imagine that if Srinagar, Nainital and other tourist places did not have a lake, would they have been so attractive? As attractive as they are today. Have you ever tried to know the importance of lakes in making a place attractive to tourists? Apart from attraction for tourists, lakes are also useful for human beings in many ways. Lakes of large extent are called seas, like the Caspian Sea, the Dead Sea and Aral Sea. These are all bordered by land. I mean,
तो इसलिए लेक तो मतलब बॉर्डर्ड बाय लैंड, दे आर लेक्स, सो दे आर लेक्स बट दे आर सो बिग दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड सीज. इंडिया हैज मेनी लेक्स, दिस डिफर फ्रॉम ईच अदर इन साइज एंड अदर कैरेक्टरिस्टिक्स. मोस्ट लेक्स आर परमानेंट, सम कंटेन वाटर ओनली ड्यूरिंग द रेनी सीजन लाइक द लेक्स इन द बेसिन्स ऑफ इनलैंड ड्रेनेज ऑफ सेमी एरिड रीजन. देर आर सम लेक्स विच आर द रिजल्ट ऑफ द एक्शन ऑफ ग्लेशियर्स एंड आइस शीट्स, while others have been formed by wind, river action and human activities. A meandering river across a floodplain forms cutoffs that later develops into oxbow lakes. Spits and bars form lagoons in the coastal areas. Example, the Chilika Lake, the Pulikot Lake and the Kolleru Lake. Lakes in the region of inland drainage are sometimes seasonal. For example, the Sambar Lake in Rajasthan, which is a saltwater lake. Its water is used for producing salt. Most of the freshwater lakes are in the Himalayan region. They are of glacial origin. In other words, they formed when glacier dug out a basin, which was later filled with snow melt. The water Ular Lake in Jammu and Kashmir, in contrast, is the result of tectonic activity. It is the largest freshwater lake in India. Kaun hai? Na Ular Lake in Jammu and Kashmir is the largest freshwater lake in इंडिया. ओके, जैसे याद रखना, उलर लेक इन जम्मू एंड कश्मीर इज द एंड इट इज द रिजल्ट ऑफ टेक्टोनिक एक्टिविटी. किसके द्वारा फॉर्म किया गया है? टेक्टोनिक एक्टिविटी के थ्रू फॉर्म हुआ है उलर लेक जो है. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप यूजीसी नेट के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूछा जा सकता है इस टाइप के क्वेश्चन. देन इट इज द लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक इन इंडिया एंड द डाल लेक, भीमताल, नैनीताल, लोकताल एंड लोकटाक एंड बड़ापानी आर सम अदर इंपॉर्टेंट फ्रेश वाटर लेक्स. Apart from natural lakes, the damming of the rivers for the generation of hydel power has also led to the formation of lakes such as Guru Gobind Sagar, Bhakra Nangal project. And then lakes are a great value to human beings. A lake helps to regulate the flow of a river during heavy rains. It prevents flooding, and during the dry season, it helps to maintain an even flow of water. Lakes can also be used for developing hydel power. They moderate the climate of the surroundings, maintain the aquatic ecosystem, enhance natural beauty, help develop tourism and provide recreation. तो इसी के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, तो इसी का आंसर यहाँ से आपको मिल जाएगा. बात करते हैं रोल ऑफ रिवर्स इन द इकोनॉमी. तो रिवर्स हैव बीन ऑफ फंडामेंटल इंपॉर्टेंस थ्रू आउट द ह्यूमन हिस्ट्री. वाटर फ्रॉम रिवर इज ए बेसिक नेचुरल रिसोर्स एसेंशियल फॉर वेरियस ह्यूमन एक्टिविटीज. देयरफॉर रिवर बैंक्स हैव अट्रैक्टेड सेटलर्स फ्रॉम एंशिएंट टाइम्स. दिस सेटलमेंट्स हैव नाउ बिकम बिग सिटीज. मेक अ लिस्ट ऑफ सिटीज इन योर स्टेट व्हिच आर लोकेटेड ऑन द बैंक ऑफ अ रिवर. यूजिंग रिवर्स फॉर इरीगेशन, नेविगेशन, हाइड्रो पावर जनरेशन इज ऑफ स्पेशल सिग्निफिकेंस, पर्टिकुलरली टू अ कंट्री लाइक इंडिया वेयर एग्रीकल्चर इज द मेजर सोर्स ऑफ लाइवलीहुड ऑफ द मेजोरिटी ऑफ इट्स पॉपुलेशन. देन रिवर पॉल्यूशन, द ग्रोइंग डोमेस्टिक, म्यूनिसिपल, इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चर डिमांड फॉर वाटर फ्रॉम रिवर्स नेचुरली अफेक्ट्स द क्वालिटी ऑफ वाटर. एज ए रिजल्ट, मोर एंड मोर वाटर इज बींग ड्रेन्ड आउट ऑफ द रिवर्स, रिड्यूसिंग देयर वॉल्यूम. ऑन द अदर हैंड, ए हेवी लोड ऑफ अनट्रीटेड सीवेज एंड इंडस्ट्रियल एफ्लुएंस आर एम्प्टीड इन टू द रिवर्स. This affects not only the quality of water but also the self-cleansing capacity of the river. For example, given the aquatic stream flow, the Ganga water is able to dilute and assimilate pollution loads within 20 km of large cities. But the increasing urbanization and industrialization do not allow it to happen, and the pollution level of many rivers has been rising. Concern over rising pollution in our rivers led to the launching of various action plans to clean the rivers. Have you heard about such action plans? How does our health get affected by polluted river water? Think about life of human beings without fresh water. Arrange a debate on this topic in the class. तो ये सब तो ठीक है, चलो. तो बेसिक चीज़ें आपको पता चल रहे हैं यहाँ से कि क्या क्या पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप आने वाला है, तो जो इन्फॉर्मेशन से वो आपको अच्छे से याद रखना पड़ेगा. अब यहाँ पर देखो, नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान NRCP, ये क्या है, रिवर क्लीनिंग प्रोग्राम इन द कंट्री वॉज इनिशिएटेड विद द लॉन्चिंग ऑफ द गंगे एक्शन प्लान. तो गंगा एक्शन प्लान गैप कब लॉन्च किया गया था, 1985 में, ये याद रखना है. गंगा एक्शन प्लान वॉज एक्सपेंडेड टू कवर अदर रिवर्स अंडर द नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्लान NRCP इन द ईयर 1995. द ऑब्जेक्टिव ऑफ द NRCP इज टू इम्प्रूव द वाटर क्वालिटी ऑफ द रिवर्स व्हिच आर मेजर वाटर सोर्सेज इन द कंट्री थ्रू द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पॉल्यूशन एबेटमेंट वर्क, राइट. तो NRCP जो है ये गंगा एक्शन प्लान के थ्रू इम्प्लीमेंट किया गया था, और ये फॉर्म हुआ था 1985 में. तो ये होती है हमारा जो चैप्टर 3 ख़त्म. चैप्टर 3 मतलब ड्रेनेज वाला चैप्टर, क्लास 9 NCERT. ओके, सो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू फ्रेंड्स.